वीवर तो ये मेरी बाइक जो है ना बहुत ख़राब हो गई थी, तो अभी जो है मैं इसकी सर्विस कर रहा हूँ। नीचे दिखा है इसको ना, इसकी मैं सर्विस कर रहा हूँ। तो बस थोड़ा सर्फ वगैरह लगाऊंगा, पानी वानी लगा के तेल तम्बाकू लगाऊंगा इसको, ये साफ़ सुथरी हो जाएगी। जो काफ़ी दिनों से ये खड़ी हुई थी तो इसको मैंने चलाया नहीं है, जंग सी पकड़ गई, सब रंगे इस पर, तो इसलिए इसको थोड़ी सी इसकी धुलाई वुलाई करूँगा। तो ऐसे देखते देखते जैसे मैं बैग को साफ़ करता हूँ, आप लोग बस भागते हुए चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो लाइक जरूर करना। तो क्या थोड़ा सा दूसरी साइड पे लगाऊं, क्योंकि इस साइड पे जो है ना ज़्यादा जंग पकड़ा हुआ है इससे, ये वाला। क्योंकि बाइकें बहुत महंगी है, तो इसीलिए जो है अभी इसको थोड़ा सा सर्च कर रहे हैं।